दोस्तों अगर आपके पास भी सैमसंग M53 है और दोस्तों मसला आपके पास आ रहा है कि आप कुछ भी टाइप करते हैं, टाइपिंग करते हैं दोस्तों, तो ऑटोमेटिकली स्पेस आ जाता है या वर्ड आपका कंप्लीट हो जाता है, तो आपको टाइपिंग के दौरान काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो रही है। दोस्तों आसान सेटिंग बताऊंगा, आपका ये मसला सॉल्व हो जाएगा। आपने दोस्तों मैसेजिंग का कीबोर्ड खोल लेना है और कुछ भी टाइप करने से पहले देखिए यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है सेटिंग्स का। इस सेटिंग्स में आएंगे दोस्तों, सबसे पहले हम इसको ऑफ कर देंगे प्रिडिक्टिव टेक्स्ट को। ठीक है दोस्तों, उसके बाद हमने आ जाना है नीचे मोर टाइपिंग ऑप्शन में दोस्तों। इस वाले ऑप्शन को दोस्तों ऑफ कर देंगे हम। ये दो ऑप्शन दोस्तों ऑफ करने के बाद हमारे जो है मसला वो सॉल्व हो जाएगा। दोस्तों वीडियो अगर आपके लिए हेल्पफुल है तो लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट अपनी वीडियो के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग।